हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। आई होप कि आप सब लोग बिल्कुल ठीक होंगे एंड स्वागत है आप सबका मैजेस्टिक होम्स में। तो मैजेस्टिक होम्स आज फिर से आपके लेकर आ गया है एक 70 स्क्वायर यार्ड्स का एल कॉर्नर घर। जी हाँ, एल कॉर्नर घर बहुत अमेजिंग सा, काफी सारी फैसिलिटीज के साथ बहुत अमेजिंग इंटीरियर है यहाँ का। और यहाँ पे आपको लोकेशन बहुत अच्छी मिल जाएगी, लेकिन वो मैं डिस्क्लोज करूंगी इस वीडियो के एंड में। घर के बारे में बता दूँ तो घर बहुत अमेजिंग है। टू साइड बालकनी है आपकी, यहाँ पे 30-30 LP, सामने रोड बहुत अच्छा है। और घर जो आपका रहने वाला है गेटेड सोसाइटी में रहने वाला है, मतलब सिक्योरिटी का तो आपको कोई सवाल नहीं पैदा होता। सिक्योरिटी यहाँ पे आपको टॉप क्लास मिलेगी, बहुत अमेजिंग लोकेशन है, काफी सुंदर घर है। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना। स्टार्ट करते हैं होम टूर। Turn the crib into a club, like Hennessy and Buddha screaming thug life. Get it, baby, you know I'm the plug, right? Fucking got a feeling that it's gonna be a long night. Broke, everything I touch turned cold. Need no introduction, cause they know Brit and Mo, I hit the lotto, my motto. Roll up gelato and throttle a couple models to Kyle, who fucking brought up the bottles. I'm gone ham, this ain't even luck, all planned. Y'all know who the fucks I am. Burning bucks, smoke bands. Always been the MO since the start of this, and now I'm on a mission like I'm Artemis. Hey. Turn the crib into a club, like Hennessy and Buddha screaming thug life. Get it, baby, you know I'm the plug, right? Fucking got a feeling that it's gonna be a long night. Broke, everything I touch turned cold. Need no introduction, cause they know Brit and Mo, I hit the lotto, my motto. Roll up gelato and throttle a couple models to Kyle, who fucking brought up the bottles. I'm gone ham, this ain't even luck, all planned. Y'all know who the fucks I am. Burning bucks, smoke bands. Always been the MO since the start of this, and now I'm on a mission like I'm Artemis. Ay. We gon' turn the crib into a club, like Hennessy and Buddha screaming thug life. Get it, baby, you know I'm the plug, right? But we got a feeling that it's gonna be a long night. Never an average night, 2-4 hours up in the day, I gotta make it right. 18 of those, I'm in the cave, I gotta make some light, make it hype, even if we break at night. And even if things go left, we gotta make them right. Chillin' with mine, we triple up, they on the double up, triple dub. Came from the basement, we only going up, they loving us. Up in the booth, I'm getting dizzy, but they the cup is up. Toast to my people that's on the come up, and you live with us. Ain't all about the trick of bus. Looking at my watch, your spirit bomb, both hands is going up. You going coast to coast with us, see the flows is flowing, overflowing. Yeah, the cup it runneth over tight, with wave up in the ocean. We gon' turn the crib into a club, like Hennessy and Buddha screaming thug life. Get it, baby, you know I'm the plug, right? But we got a feeling that it's gonna be a long night. काफी कलरफुल स्ट्रिप लाइट्स लगी हैं, पिंक एंड ब्लू कलर की,
जो कि बहुत ही ज्यादा अमेजिंग लुक दे रही हैं इस लिविंग रूम को एंड काफी ज्यादा खूबसूरत बना रही है। सो गाइस ये था इस घर का अमेजिंग सा लिविंग रूम। अब चलते हैं यहाँ के मॉडलर किचन की तरफ। सो ये है इस घर का अमेजिंग सा मॉडलर किचन एंड आप देख सकते हैं कि किचन में भी आपको काफी सारा स्पेस मिलने वाला है। और अगर किचन की शेल्फ की बात करूं तो आपको यहाँ पे बहुत अच्छा रेड कलर का रेड मरून शेड में काफी अच्छा हाई ग्लॉस मार्बल लगा हुआ मिल जाता है। इस साइड में आपके गेस्ट आ जाएंगे उनको चलने के लिए आपको स्पेस भी दे दिया है। कलर कॉम्बिनेशन इस किचन का भी बहुत अच्छा है। ऊपर आपके पास काफी सारा स्पेस होने वाला है। इवन कि यहाँ आपको बर्तन रखने का स्पेस भी दे दिया है और आप अपना और भी फिट करा सकते हैं यहाँ पे। ऊपर काफी सारे दो रैक्स हैं आपके पास। इधर में आपको वॉशिंग एरिया बना दिया है। टैप का सब कुछ डन है। टैप वर्क आपका सारा हो गया है। और नीचे कटलरी में आपके पास बहुत सारा स्पेस है कि आप कटलरी अपनी आराम से रख सके। बहुत सारा स्पेस होने वाला है आपके पास इस किचन में। एंड एक विंडो भी मिल जाती है कि जिसकी वजह से नेचुरल लाइट बहुत इजीली अंदर आ जाए और किचन में क्रॉस वेंटिलेशन इजीली हो जाए। तो ये था इस घर का अमेजिंग सा मॉडलर किचन। अब चलते हैं यहाँ के फर्स्ट बेडरूम की तरफ। सो अब आते हैं आप इस घर के अमेजिंग से फर्स्ट बेडरूम में। यहाँ पे आपको बेडरूम में भी काफी सारा स्पेस मिल जाता है। टाइल्स आपके व्हाइट है फ्लोरिंग में और जो कि बहुत अच्छा इफेक्ट क्रिएट कर रही है बिकॉज आपकी ग्लॉसी टाइल्स है। जो आपकी वॉल्स है वो आपकी लाइट क्रीम शेड की है। एंड इसको बैलेंस आउट करने के लिए आपको इस बेडरूम में बहुत ही खूबसूरत सा वॉल पेपर लगा के दे दिया है जिसका डिजाइन काफी यूनिक है। टेक्सचर बहुत अच्छा है और कलर भी काफी ज्यादा ब्यूटीफुल है। बहुत अच्छे से मैच हो रहा है इस रूम की वाइब को। एंड इस रूम में भी आपको यहाँ पे विंडो मिल जाती है नेचुरल लाइट के लिए। बहुत अच्छे से अंदर आएगी। विंडो इसकी फिटिंग भी है। ऊपर सीलिंग की बात करूँ तो सीलिंग का डिजाइन आपका यहाँ पे सादा रहने वाला है। आपके यहाँ पे गोल्डन एंड ब्लू कलर की स्ट्रिप्स लग रही है सीलिंग में जो की बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन क्रिएट कर रहे हैं। एंड इस बेडरूम में आपको मिल जाता है साथ में अटैच वॉशरूम। सो वेल अगर मैं यहाँ के वॉशरूम की बात करूँ तो वॉशरूम भी आपका काफी अमेजिंग है। कलर कॉम्बिनेशन काफी अच्छा है। टाइल्स का एंड एवरीथिंग इज डन। गीजर की फिटिंग हो रखी है। शावर लग रखा है। बेसिन लग रखा है। टैपिंग वर्क इज डन इन दिस वॉशरूम। सो ये तो आपका पूरा कम्प्लीट है। सो गाइस ये था आपका इस घर का अमेजिंग सा फर्स्ट बेडरूम। अभी यहाँ पे दो बेडरूम्स और बचे हैं एंड ऑलमोस्ट सिमिलर है बट उन दोनों बेडरूम से आपकी बालकनी आ जाती है। सो लेट्स गो एंड हैव अ लुक देयर। सो ये है इस घर का अमेजिंग सा सेकंड बेडरूम। एंड आप देख सकते हैं यहाँ पे भी आपके पास काफी सारा स्पेस है। यहाँ पे आपको वॉल्स में बहुत ही अमेजिंग से प्रिंट का वॉलपेपर लगा हुआ मिल जाता है जिसका डिजाइन काफी अच्छा है। टेक्सचर बहुत ही ज्यादा ब्यूटीफुल है। एंड इस स्पेस में आपका डबल साइज बेड इजीली आ जाएगा। और यहाँ पे आपको बेड के ऊपर काफी सारे बड़े कैबिनेट्स मिल जाते हैं विद अटैच अलमीरा जो कि बहुत अच्छी है देखने में। डिजाइन काफी सुंदर है। हैंडल काफी स्लीक है। एंड अंदर आपके पास बहुत सा स्पेस भी होने वाला है कि जिसमें आप अपने कपड़े वगैरह बहुत इजीली रख सके। वुड की क्वालिटी हैंडल की क्वालिटी माइका एवरीथिंग इज वेरी फाइन एंड टॉप क्वालिटी। इस बेडरूम में भी आपको विंडो मिल जाती है। विंडोज की फिटिंग भी मिल जाती है। सीलिंग का डिजाइन जो आपका है यहाँ पे ऑलमोस्ट सेम है। मतलब पूरे घर में काफी अच्छी पैटर्न बन रखा है कि सीलिंग में थोड़ी बहुत कलरफुल स्ट्रिप लाइट्स हैं। एंड ऑफ कोर्स इस बेडरूम से आपकी आ जाती है अमेजिंग सी एल कॉर्नर बालकनी जो कि बहुत अमेजिंग है। काफी अच्छा लुक है यहाँ का। एंड यू ऑल कैन सी कि यहाँ पे लाइट बहुत अच्छी आने वाली है। और यहाँ पे अगर आप देख सके आसपास तो आसपास को आपको यहाँ पे सोसाइटी भी बहुत अच्छी मिलेगी। काफ़ी वेल मेंटेन सोसाइटी है। ऑफकोर्स ग्रेटेड सोसाइटी है। व्यू बहुत अच्छा है यहाँ का। आपका मेट्रो स्टेशन यहाँ पड़ता है। बालकनी बहुत बड़ी है एंड बड़ी है। एल कॉर्नर है बहुत ज़्यादा बड़ी है। आपको उस साइड पर बालकनी में टैप भी लगा के दे दिया है। आपको वॉशिंग एरिया बना दिया है ताकि आप अपने कपड़े वगैरह बाहर धो सकें। एंड बालकनी के बहुत सारे बेनिफिट्स होते हैं। सो गाइस अभी हमने देख लिया है इस घर का सेकंड बेडरूम विद अटैच बालकनी। एंड मैंने बताया था कि बालकनी से एक और बेडरूम आ जाता है। सो लेट्स गो एंड हैव अ लुक टू द लास्ट बेडरूम ऑफ दिस हाउस। सो गाइस ये है इस घर का लास्ट बेडरूम विद अटैच बालकनी। सो भी आपने देख ही लिया है बहुत अमेजिंग है। तो आप बेडरूम भी देख लीजिए। बेडरूम भी आपका बहुत स्टनिंग है। यहाँ पे आपको वॉलपेपर मिल जाता है बहुत ही अमेजिंग प्रिंट का। काफी अच्छा फ्लोरल प्रिंट का वॉलपेपर है जिसका टेक्स्चर और कलर और प्रिंट बहुत खूबसूरत है। एंड जस्ट इन केस अगर आपको वॉलपेपर चेंज करवाना है तो गाइस आप ऐसा कर सकते हैं कि आप अपने अकॉर्डिंग आप वॉलपेपर चेंज करवा सकते हैं।
इस बेडरूम में भी आपको विंडो मिल जाती है, ऊपर विंडो ऐसे की फिटिंग में मिल रही है आपको, तो आप विंडो ऐसे वहां फिट करवा सकते हैं। डबल साइज बेड की जगह आपकी यहाँ पे हो जाएगी एंड यहाँ पे आपको बहुत अच्छा अलमीरा सेट मिल रहा है इस बेडरूम में। लिटरली बहुत अच्छा डिजाइन है यहाँ के अलमीरा सेट का, ऊपर डिजाइन तो बहुत ही अच्छा और जिस तरह से पैटर्न बना रखा है, मतलब उस साइड में शेल्फ्स हैं एंड इस साइड में कर्वी शेल्फ्स हैं, बहुत अच्छा लग रहा है। काफी ज्यादा अच्छे से यूटिलाइज कर सकते हैं आप इस स्पेस को अपना, ड्रॉज हैं, कैबिनेट्स हैं, बड़े कैबिनेट्स हैं, तो ये तो बहुत ही ज्यादा कमाल की अल्टीमेट सी चीज है। एंड इस बेडरूम में आपको एलईडी पैनल भी मिल जाता है जिसका डिजाइन भी बहुत अमेजिंग है, काफी ज्यादा खूबसूरत है, कलर कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा है, साइज भी बहुत बड़ा है। एंड सीलिंग की बात करूं तो सीलिंग का भी आपको यहाँ पे काफी अच्छा डिजाइन मिल रहा है, लाइट्स बहुत अच्छी यूज की हुई है, पिंक एंड पीच कलर की स्ट्रिप लाइट्स यूज करी हुई है जो कि बहुत अच्छा लुक क्रिएट कर रहे हैं। सो गाइस ये था इस घर का लास्ट बेडरूम विद अटैच बालकनी, यहाँ होता है हमारा मूवी खत्म। सो आई होप कि आप लोगों ने आज की वीडियो को एंड तक जरूर देखा होगा। ये था आज का हमारा 70 स्क्वायर यार्ड्स का 3 BHK घर, बहुत अच्छी लोकेशन में, काफी ज्यादा खूबसूरत है। लोकेशन आपकी रहेगी रामा पार्क, नियर बाय आपको मेट्रो स्टेशन पड़ जाएगा द्वारका मोड़, एंड सीरियसली यहाँ पे मेट्रो स्टेशन आपको वॉकिंग डिस्टेंस पे मिलेगा, काफी ज्यादा क्लोज है यहाँ के मेट्रो स्टेशन। और सबसे अच्छी बात यहाँ पे आपको सोसाइटी इतनी अच्छी मिल रही है, एल कॉर्नर घर है 30-30L एंड आपको गेटेड सोसाइटी मिल रही है, तो सिक्योरिटी तो यहाँ पे आपको टॉप क्लास मिलने वाली है। घर का इंटीरियर काफी अच्छा है, बहुत अच्छा है घर, बजट फ्रेंडली है, एवरीथिंग इज डन इन दिस हाउस, जितनी भी चीजें यहाँ पे यूज की गई है दैट इज अ वेरी टॉप क्वालिटी। तो अगर आप घर खरीदना चाहते हैं तो स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर कॉल करके घर बुक करवा सकते हैं, बुकिंग अमाउंट हमारा रहेगा 21,000 रुपए। एंड अगर आप घर खुद आपने देखना चाहते हैं तो मोस्ट वेलकम, आप आइए, हम आपको विजिट लेके जाएंगे ताकि आप खुद घर को देख सकें, पहले समझ सकें, खरीद सकें। एंड तब तक ये बने रहना मैजेस्टिक होम्स के साथ, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, गाइस कमेंट सेक्शन में। आपको फिर से मिलूंगी एक और नई वीडियो में।